स्वागत है जनसत्ता ग्लोबल में। ये हमारा इंटरनेशनल बुलेटिन है जिसमें देश दुनिया की तमाम खबरों से हम आपको जोड़े रखेंगे। अब तक देश की हर एक खबर से हम आपको डेली बुलेटिन के साथ जोड़ते थे, लेकिन अब से इंटरनेशनल बुलेटिन के जरिए भी विदेश की सारी खबरों से आपको जोड़ेंगे। फिलहाल खबरों की शुरुआत करते हैं। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर हुए हमले ने अमेरिका की सुरक्षा एजेंसी समेत वहां की राजनीतिक स्थिति पर सवाल खड़े कर दिए हैं। इस हमले की वजह से अमेरिका में राजनीतिक ध्रुवीकरण उग्र होता हुआ दिख रहा है। इस हमले को लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। आपको यह भी बता दें, इस दौरान दो तरह की थ्योरी सोशल मीडिया पर तेजी से चल रही है। पहली थ्योरी ये चल रही है कि सुरक्षा एजेंसियों ने ऐसी एक साजिश के तहत होने दिया है। इसके अलावा भी कई ऐसे भ्रामक थ्योरी चलाई जा रही है जिसमें घटना के 24 घंटे बाद भी थोड़ी सी भी सच्चाई सामने नहीं आई। एपी के रिपोर्टर का मानना है कि ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि लोग इस घटना की जानकारी लेने के लिए इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। एपी रिपोर्टर डेविड क्लेपर ने इस पर क्या कुछ कहा है, सबसे पहले आपको सुनवाते हैं। A flurry of conspiracy theories, misleading claims, and debunked allegations are filling the internet as people go online to make sense of the event. If you want to really see something that's said, take a look at what happened. In the hours after the shooting, we saw two distinct conspiracy theories emerge on social media platforms. One that seemed to be spread mostly by people on the left side of the political spectrum suggested that this was somehow a false flag, that former President Trump and his campaign somehow orchestrated this event as a way to garner sympathy and support from Americans. On the right, there were quite a few claims being spread by some self-professed Trump supporters that the Secret Service was slow to protect the former president, perhaps on the orders of the White House. Now, let me be very clear, there's no evidence for either of these conspiracy theories, but they reflect the kind of claims that are spreading in this very polarized emotional climate in the immediate aftermath of the assassination attempt. So it is important to remember the investigation is in its earliest phase, and what we will know about what happened will no doubt develop as we learn more. अमेरिकी जांच एजेंसी एफबीआई के कार्यकारी डायरेक्टर रॉबर्ट वेल्स का कहना है कि हम इस मामले को हत्या के प्रयास के रूप में जांच कर रहे हैं, लेकिन साथ ही इसे एक संभावित घरेलू आतंकवादी घटना के रूप में भी देखा जा रहा है। इसलिए हमारा आतंकवादी निरोधी विभाग और हमारे आपराधिक विभाग इस मामले में हमले का मकसद जानने की कोशिश भी कर रहे हैं। Looking at it as a potential domestic terrorism act. So our counterterrorism division and our criminal divisions are working jointly together to determine the motive in this case. I want to reiterate that the violence that we saw yesterday is an attack on our democracy itself. The Justice Department has no tolerance for such violence, and as Americans, we must have no tolerance for it. This must stop. The American people can rest assured that we will leave no stone unturned as we work to get to the bottom of what happened yesterday. ट्रंप पर गोली चलाने वाले थॉमस मैथ्यू क्रूक्स के क्लासमेट जॉसन कोलर का कहना है कि उससे मेरी कभी बातचीत नहीं हुई, लेकिन कभी उसके साथ क्लास नहीं किया। वो अकेले स्कूल में दिखता था, उसे स्कूल में तंग भी किया जाता था, लंच भी वो अकेले ही करता था। हमने कभी नहीं सोचा था कि हम जिस शहर में बड़े हुए उस शहर में ऐसा कुछ होगा। हमने इसके बारे में सुना, लोग बात कर रहे थे कि गोली चलाने वाला बच्चा बेथल का है। हमने जब तस्वीरें देखी तो हमें विश्वास ही नहीं हुआ कि ऐसा भी हो सकता है, और ये तो एक तरीके से पागलपन था। Did you ever have any interactions with Thomas in shared classes in high school? No, I didn't have any classes with him. My only interactions with him were just seeing him in school. I mean, he was bullied, sat alone at lunch. The reaction of this guy being insane. I mean, this is where I live. I never thought this would be going on in a town that I've grew up in my whole life. Well, I was actually at Bethel Sheets last night, Bethel Park Sheets, the one right down the road. And we were just like, people were coming in and we just heard it, like people were talking about it, like, yo, this kid's from Bethel. Like, and we just, that's how we all learned. Then we started seeing pictures online of him. And we were like, wow, this is insane.
kind of stood out as a bit of a loner. Yeah. Was that ever anything that might have been worrying to you or might have rang any alarm bells? I mean, yeah, but that's not something you want to think about. Like, that, you don't want to have that first thought in your head, like, he's a little off. Is he going to do something? Like, you don't. So it's kind of just pushing. तो हमने आपको बयान सुनवाए, आपको बता दें कि जिस तरीके से ट्रंप पर हमला हुआ उसको लेकर इस वक्त तमाम विश्व में हलचल है, और साथ ही आपको बता दें जैसा हमने आपको बताया कि यहाँ पर दो थ्योरी जो है वो लगातार सामने आ रही है। इसके अलावा ट्रंप को लेकर कई सारे खबरें आ रही हैं, कई सारी जगहों से ये कहा जा रहा है कि ट्रंप खुद पर हमला करवा सकते हैं, ऐसी भी थ्योरी सामने आ रही। दूसरी तरफ इसको आतंकवाद के एंगल से देखा जा रहा, और साथ ही ये भी कहा जा रहा कि एजेंसियों की चूक से ये तमाम चीज़ें हुई हैं और रणनीति के तहत ये किया गया है। इसके अलावा जिस तरीके से ट्रंप के कान में गोली लगने के बावजूद उन्होंने हेल अमेरिका के नारे लगाए थे, उसको लेकर भी कई तमाम जगहों पर चर्चा हो रही है। भारत में ट्रंप पर चली गोली को लेकर इस वक्त राजनीति गरमाई हुई है, और क्या इन तमाम चीजों से अमेरिका के चुनाव पर असर पड़ेगा, यह भी देखने वाली बात होगी। तो ये थी हमारी खास इंटरनेशनल बुलेटिन। आपको कैसी लगी रिपोर्ट जो है वो कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आगे इंटरनेशनल बुलेटिन में आप क्या देखना चाहते हैं, ये तमाम चीजें आप कॉमेंट में लिख सकते हैं। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए जनसत्ता के साथ। धन्यवाद।